एक दिन नैना तैयार होकर कॉलेज जा रही थी। नई ड्रेस, हाई हील्स और बालों में चमकदार क्लिप। रास्ते में हल्की बारिश शुरू हुई। वो बोली, वाह रोमांटिक मौसम, अब तो रील बनती है। उसने छतरी घुमाई, कैमरा ऑन किया और फिल्मी स्टाइल में गाना गुनगुनाने लगी। बरसात में हम डाट। तभी एक कार पास से गुजरी। छपाक, पूरा पानी उसके ऊपर। नैना बोली, ओ माय गॉड, ये क्या हुआ? पास वाली आंटी हंसते हुए बोली, बेटी अब तो रील नहीं रियल सीन बन गया।